हे गाइस, वेलकम बैक टू अवर न्यू वीडियो। तो आज हम अपने बाइक में साइलेंसर फिट करेंगे। साइलेंसर के लिए हमारे पास है ये वाला साइलेंसर, ये देख रहे हैं आप। ये साइलेंसर ये है HK ओल्ड इज गोल्ड। तो चलिए इसको फिट करते हैं हमारी बाइक में। देखो, इस बाइक में फिट करेंगे हम और देखते हैं, इसकी आवाज़ सुना के बताते फिर आपको कैसी लगेगी। दोस्तों, आपने देख लिया जैसा कि हमने साइलेंसर चेंज कर लिया था, और साइलेंसर चेंज करके आपने आवाज़ भी सुन ली कि कैसी आवाज़ आ रही है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें कि आपको साइलेंसर अच्छा लगा। और इसकी रेट में ये साइलेंसर पड़ा था मुझे, मैंने ऑनलाइन मंगाया था। ये 2000 रुपये का साइलेंसर पड़ा था और 600 रुपये का उसका कैटलिक कन्वर्टर पड़ा था। तो अगर आपको भी ये मंगाना है तो मुझे बता देना, मैं आपको लिंक बता दूंगा उसकी, या उस इंस्टाग्राम से मंगाया तो इंस्टाग्राम का पेज बता दूंगा मैं आपको। तो जैसा कि मैं विदा लेता हूँ, मिलते हैं किसी नई और वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद। जय हो जनता जनार्दन की।